ये हमारे पास आया था OnePlus 8 का। ये इसमें बैक गिलास भी ख़राब था और पैनल भी ख़राब था। ये भाई ने लगवाया है। अगर आपका इस तरह का मोबाइल है तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। वैसे तो हमारे पास A to Z सबकी रिपेयरिंग भी होती है और हर किस्म के पैनल भी मौजूद होते हैं और पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी मौजूद है। हमारी शॉप का जो एड्रेस है अम्मा टावर सदर कराची के अंदर है। शॉप नंबर LF10 है। व्हाट्सअप पे रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर 0349186396 है और पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी मौजूद है। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।